नमस्ते, मेरे चैनल सुनीता शो में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको जिंजर हनी कैंडी बनाना बताऊंगी। कैंडी बनाने से पहले प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे रेड कलर से लिखे हुए सब्सक्राइब को टच करना ना भूलें। इसके कोई चार्ज नहीं लगते, यह बिल्कुल फ्री है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर 100 ग्राम अदरक ले लिए हैं। इसे अच्छे से धो करके इसके छिलके निकाल दिए हैं। 1 नींबू के रस ले ली हूँ। 50 ग्राम शक्कर लेना है और 1 चम्मच लौंग के पाउडर लेना है और आवश्यकता अनुसार शुगर पाउडर लेना है और शहद लेना है। अब सबसे पहले गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे और हमने जो वो अदरक के टुकड़े लिए थे उसका पेस्ट बना करके इसमें डाल देना है और 1 कटोरी पानी डालेंगे और शक्कर डालेंगे, लौंग के पाउडर और नींबू के रस को डाल देंगे इसमें और सभी को अच्छे से मिक्स कर देना है। और इसमें हम 4 चम्मच शहद डालेंगे। आप इस कैंडी को खांसी, सर्दी, ज़ुकाम में खाएंगे तो बहुत फ़ायदेमंद है। ये बहुत जल्दी आराम मिलता है इससे। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे हमें लो फ्लेम पर ही बनाना है। अब इसमें उबाल आने लग गए हैं और हमें इसे लगातार चलाते रहना है। हमें इतना गाढ़ा होने तक इसे चलाना है। ये देखिए अभी ये तैयार हो चुका है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब इसे थोड़े ठंडे होने देंगे। अभी ये काफ़ी गर्म है। अब इसे एक पॉलीथीन में ऐसे पूरे डाल करके और ऊपर रबर बैंड से पैक कर देंगे। आप चाहो तो चम्मच से भी ड्रॉप जैसे डाल सकते हैं। मेहंदी के कौन सा हमें बना लेना है और उसमें इसे भर करके ऐसे इसके ड्रॉप हमें डाल लेने हैं। पेपर के ऊपर भी इसे बना सकते हैं ताकि ये बहुत ही आसानी से निकल जाए। ये देखिए मैंने सभी कैंडी तैयार कर लिए हैं। अब इसके ऊपर शुगर पाउडर हमें डाल देना है। शुगर पाउडर डालने के बाद हमें इसे करीब आधे घंटे तक के लिए इसे फ्रीज में डाल करके रख देना है ताकि ये अच्छे तरीके से सेट हो जाए। अभी ये आधे घंटे हो चुके हैं। मैंने इसे फ्रीज से बाहर निकाल दिया है। ये बहुत अच्छे से ड्राई हो चुकी है। अब स्पून से हम इसे एक एक करके निकाल करके इसे एयर टाइट कंटेनर में भर करके कई महीनों तक हम इसे यूज़ कर सकते हैं। ये कैंडी सर्दी, ज़ुकाम, खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। बच्चे बड़े सभी इसे खा सकते हैं। इसे आप फ्रिज से बाहर भी रखेंगे तो भी ये कई दिनों तक चलेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा ये। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही कम समय में ये बन के तैयार हो जाता है। तो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपना अमूल्य समय निकाल करके मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।